बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माजी बिकर एंड फूड फंड के साथ मैं समीना परवीन की खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी पहले वाली वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो पसंद आई मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। आज जो हम रेसिपी बनाने जा रहे हैं वो कच्चे आम का शीशा। आपको बताती हूँ जो कैसे तैयार होता है। आपने एक पैन या किसी पतीले में आपने पानी लेना है, तो इसमें जो कच्चे आम 2 अदद मैंने इसमें उबलने के लिए रख दिए हैं। जब तक उबलते हैं तो मिलते हैं। नाज़रीन देखिए, जो मैंने आम पकने के लिए रखे थे पक गए हैं। चूल्हा बंद कर दिया मैंने। इसको निकालूंगी मैं ठंडे पानी में। इसको मैंने निकाल के डालना है। ऐसे आपने किसी बाउल में ठंडा पानी ले लेना है, उसमें आपने इसको डाल ठंडे हो जाए तो फिर मैं आपको बताती हूँ इसको कैसे तैयार करना है। इस तरह बाउल में पानी और बर्फ़ ले लेनी है। ठंडा ज़्यादा इस्तेमाल करती है। ये आपने आम ले लेना है। इसका आपने ये देखें उबल के इसमें से कट से आ गए हैं, तो आपने समझ जाना कि जो अच्छे तरीके से उबल गए हैं। तो मैंने अब इसका छिलका उतारने लगी हूँ। तो आपने इसका छिलका उतार के इसका पल्प जो सारा आपने इसमें पानी में डाल देना है। मैं आपको दिखाती हूँ डाल के। नाज़रीन देखिए, छिलके जो हैं उसके ऊपर से सारा पल्प आपने इस तरह छुरी की मदद से आपने उतार लेना है। तो आपकी गुठली जो है, गुठली के ऊपर से भी आपने छुरी की मदद से सारा पल्प ऐसे ऐसे करके उतार लेना है। मेरा सारा पल्प उतार दिया है। ये नरम होता है और जल्दी मिक्स हो जाता है। अब मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच अजवाइन का और आधा चम्मच काली मिर्च का, 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच सुरख मिर्च, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच सूखा कुटा धनिया और 5-6 अदद के करीब चीनी है। मैंने सारा इसमें डाल देना है। डाल के मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। आपने तो मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छी, बहुत मज़े की ये वाली रेसिपी है। बना के मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जो लोग कहते हैं कि हमें गर्मियों में भूख नहीं लगती, ये वाला पल्प बना के आप पिएँ छीछा। इसको कच्चे आम का छीछा कहा जाता है। तो आप कमेंट में बताएं आप लोग इसको क्या कहते हैं। देखिए कितना मज़े का ये तैयार हुआ है। तो अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। मैं आपको किसी बाउल में डाल के दिखाती हूँ। बहुत ही मज़े का ये बना है। तो इसके साथ रोटी खाएं, जैसे मर्ज़ी आप पिएं, आपकी मर्ज़ी है। आपने एक बाउल में निकाल लेना है। सारा मिक्स करके मैंने इसमें डाल दिया। अगर आपको ये वाली वीडियो मेरी पसंद आई मुझे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। दुआ में मुझे याद रखना। अल्लाह हाफिज़।